अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो हमारी एक बहुत ही कॉमन मसले की तरफ है, जो कि माँ बाप अक्सर ही फेस करते हैं। उसमें यह है कि आपका जैसे छोटा बेबी है, न्यू बॉर्न, और उसको ठंड के मौसम में जो है वो सर्दी लग जाती है या कफ़ हो जाता है या नाक बंद हो जाती है, तो वो एक तकलीफ़ का बायस होता है। और माँ बाप नॉर्मली फ़ौरन ही जो है वो डॉक्टर और फिर उसके बाद एंटीबायोटिक्स की तरफ आ जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसी होम रेमेडीज़ हैं जिनकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहूँगा हमारी ऑडियंस की, कि वो उसको करके भी जो है वो थोड़ा सा बेहतर और फ़वाइद हासिल कर सकते हैं, क्योंकि एंटीबायोटिक के बारे में ऐसा माना जाता है कि वो ग्रोथ पे भी अफेक्ट करती हैं। तो ये एक बड़ी अच्छी चीज़ मार्केट में अवेलेबल है, ये स्टीमर है। अच्छा, नॉर्मली हम स्टीम का काम चूल्हे पे भी दे सकते हैं, लेकिन वो छोटे बच्चे के साथ थोड़ा रिस्की मामला रहता है, तो उसके लिए ये एक बड़ी बेहतरीन चीज़ है। हमारे पास जो है वो इसमें डिफ़ाइंड है कि आप एक ख़ास पोर्शन तक पानी डाल सकते हैं। उसके बाद ये एक इस पर साइजिंग का है कि आप कितना स्टीम का फ़्लो चाह रहे हैं, और हम यहाँ से जो है वो इसका फ़्लो सेट कर सकते हैं। इस तरीके से ये इसका फ़्लो सेट हो सकता है। दूसरा फिर ये है कि हम यहाँ पे एक मास्क भी है कि हम इस पे मास्क फ़िट कर लें, और फिर यहाँ पे फेस अगर हमने बेबी का रखना है तो वो रख सकते हैं, लेकिन ये बगैर इस मास्क के भी हम यूज़ कर सकते हैं। और इसमें यही है कि ये स्टीम जनरेट होगी, जो कि बेबी को जो है वो कफ़ और कंजेशन, और जैसे नोज़ उसकी बंद है तो उसमें जो है ये चीज़ हेल्प करेगी। उसके अलावा इसके साथ ही कम्बिनेशन में हम इस कि हमें बहुत ज़्यादा देर बेबी को होल्ड ना करना पड़े, क्योंकि वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो हम उसमें जो है इस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, और वो चीज़ है बाथ चेयर। बाथ चेयर हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं कि जैसे अभी आप देख सकते हैं कि बेबी बाथ चेयर पे है, स्टीमर नीचे है, और हम जो है वो मुख्तलिफ़ पोजीशंस में बेबी को इस पर रोल कर सकते हैं। ये काफ़ी सेफ़ भी है, हमें बेबी को ज़्यादा देर जो है वो होल्ड भी नहीं करना पड़ा, ताकि हाथ में दर्द या कोई इस तरीके का मसला भी नहीं है, और बेबी जो है वो ईज़िली नीचे से स्टीम ले सकता है। उसके बाद अगर हम थोड़ा सा उसकी पोजीशन को मूव करते जाएं और फेस की तरफ लाना चाहें तो फेस की तरफ भी ला सकते हैं, और इसी तरह जो है वो डिफरेंट पोजीशन में हम इसको ट्राई कर सकते हैं। तो आज के लिए मतलब हम इसी चीज़ की तरफ आपको हाईलाइट करना चाह रहे थे कि एक ऐसी होम रेमेडीज़ कुछ हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। ये बाथ चेयर जो है इसमें नेट है, और स्टीम जो है वो डायरेक्ट इसके थ्रू फेस तक आती है। हम फर्दर इसमें ये कर सकते हैं कि जो है वो जो पानी हमने स्टीमर में डाला था उसके साथ लौंग डाल दें, लौंग क्लव कहलाती है, वो हम डाल दें, तो वो भी जो है वो बच्चे के लिए जो है वो बेहतर है, और कंजेशन और इन सब चीज़ों में रिलीफ़ का काम करती है। आज के लिए बस इतना ही था। इंशाल्लाह फिर किसी वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात करते हैं।